Hello bachon, let's read the question. The question here says, assertion given is lub is a heard sound which is produced during each cardiac cycle. Reason being it is associated with the closure of tricuspid and bicuspid valves. We have to mark 1 if assertion and reason both are true and reason is the correct explanation of the assertion. 2 if both assertion and reason are true but reason is not the correct explanation of assertion. 3 if assertion is true but reason is false. 4 in case if both assertion and reason are true. So for this question our key concept would be, हमारा key concept होगा regarding the hurt sound. hurt sound. So hurt के अंदर क्या होता है, alternate systole and diastole होता है, means contraction और relaxation होती है. एंड दैट वे हर्ट के अंदर क्या होती है, एक कार्डियक साइकिल कंप्लीट होती है, कार्डियक साइकिल. एंड उसके अंदर 3 इवेंट होते हैं बेसिकली, ऑरिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड जॉइंट डायस्टोल. सो फर्स्ट जो हर्ट साउंड होती है, फर्स्ट साउंड उसको बोला जाता है लब. एंड लब जो होती है ये कब प्रोड्यूस होती है, प्रोड्यूस ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर सिस्टोल, प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग ventricular systole due to closing of AV valves. अब AV valves हमारे पास दो होती हैं. वन इज ट्राइकस्पिड वॉल्व, ट्राइकस्पिड वॉल्व जो कि कहाँ पे प्रेजेंट होती है, इट इज प्रेजेंट बिटवीन राइट एट्रियम एंड राइट वेंट्रिकल, बिटवीन राइट एट्रियम एंड राइट वेंट्रिकल. एंड दूसरी हमारी होती है बाइकस्पिड वॉल्व, बाइकस्पिड वॉल्व. एंड बाइकस्पिड वॉल्व प्रेजेंट होती है, प्रेजेंट बिटवीन लेफ्ट एट्रियम एंड लेफ्ट वेंट्रिकल, present between left atrium and left ventricle. सो लब की जो साउंड होती है वो आती है वेंट्रिकुलर सिस्टोल में, जब एवी वॉल्स की क्लोजिंग होती है. एंड दूसरी साउंड होती है डब, एंड वो प्रोड्यूस होती है ड्यूरिंग जॉइंट डायस्टोल, एंड वो होती है ड्यू टू टाइट क्लोजिंग ऑफ सेमिलुनर वॉल्व, सेमिलुनर वॉल्व की टाइट क्लोजिंग की वजह से. तो हमें क्वेश्चन में असर्शन गिवन है लब इज हर्ट साउंड विच इज प्रोड्यूस ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल. हाँ, हर एक कार्डियक साइकिल में लब और डब दोनों साउंड प्रोड्यूस होती हैं, तो ये तो बात सही है, लब प्रोड्यूस होती है. रीजन बीइंग इट इज एसोसिएटेड विद द क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व. हाँ, रीजन भी सही है, लब साउंड प्रोड्यूस होती है बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड वॉल्व की क्लोजर की वजह से. तो असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है, रीजन उसको करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन 1. सो फाइनल आंसर फॉर द क्वेश्चन इज ऑप्शन 1. बोथ असर्शन एंड रीजन आर ट्रू एंड रीजन इज द करेक्ट explanation of assertion. So this was the explanation for the question. I hope you have understood it well. Best of luck and thank you.